गुड मॉर्निंग भाई मैंने तो अभी का मु जस्ट घरू बाहरली। तो आज मो गाड़ी रे नुआ टायर पड़िबो और सेटा भी बिग साइज रो। तो या पूर्व मो गाड़ी रे स्टॉक टायर थिला, तो स्टॉक टायर ठारू बड़ टायर बड़ साइज रो टायर एथर को मु पकेइबार अछि। तो को टायर पकेइबी आउ को साइज रो पकेइबी सेटा मु धीरे धीरे आगो को डिस्कस करबी। कहना मो स्टॉक टायर ऑलमोस्ट खत्म हो गलानी, पाखापाखि ताको 45,000 किलोमीटर चलै जोटा गाड़ी सांगे आसला। तो मु दरकार ठू भी अधिका चलै देछि, तो से टायर पूरा खत्म। अभी गाड़ी चलेक भी भल लगुनि। तो मु भाविली एटा ही बेस्ट टाइम तो टायर चेंज करबा पई। तो अभी डायरेक्ट जीवा टायर शोरूम को। तो सेठी फास्ट देखिबा कोन टायर अछि। तो मु दीटा टायर भाबिछि, गोटे हला एमआरएफ स्टील ब्रेस रेडियल आ गोटे हला अपोलो अल्फा H1। तो देखिबा दीटा भितरु कोउटा मु पकेइबी आउ देखिबा। चलंतु डायरेक्ट शोरूम रे देखाबा। तो मो पछ टायर ऑलमोस्ट रेडी, खाली फिट हबो अबिका। तो अबिका मो फ्रंट टायर पाली। तो अबिका फास्ट फ्रंट टायर टा खोला ही जीवो। देन ये भितर जाइए पुराना टायर कढ़ाई कि नुआ टायर लगे। देन पुणी आसो से फिट हम खाली गाड़ी रे। तो गुड मॉर्निंग भाई मैंने तो काली जमती कि टायर पकई दे सारी। तो टायर पकई मुझे काली घर पलि आसती। तो फास्ट टायर पड़ी सारा पर गाड़ी केमती देखा जाऊँ तार गोटे क्लोजअप व्यू देखे दूँ फास्ट। तो टायर पड़ी सारा पर गाड़ी लुकटा किसी एमती आसूची। तो केमती देखा जाउची कमेंट करी निश्चय जानवे। तो मु पछ आग दीटा जाक टायर नुआ ही पड़ी। तो कौ टायर पड़ी आउ कौ साइज रो टायर पड़ी मु भी सब धीरे धीरे गोटे गोटे डिस्कस करी। तो फाइनाली मोर मोटो ब्लॉगिंग पई नुआ कैमेरा भी मु नहीं आसी। ऑलरेडी मु माउंट भी कर देछि। तो कैमेरा ऊपर रिसेंटली बहुत जल्दी यार वीडियो आसीबार अछि। ओके तो स्टे ट्यून। तो अभी स्टार्ट करिबा डिस्कस करिबा हमर टायर ऊपर। तो प्रीवियस माने आ पूर्वरु मोर मु सेम स्टॉक टायर ही थिला जोटा कंपनी रो आथा गाड़ी संगे मु टायर चेंज करी नथिली। तो से स्टॉक टायर ऑलमोस्ट मु 45,000 भलिया चले देथि, जोटा कि टिके दरकार रो भी अधिका चले देथिली। तो से टायर पूरा पूरी खत्म ही जाइथला आउ चलेक भी गाड़ी भल लागु नथला। मु भाबिली जहाँ हेले आग टायर चेंज करी कहीं मु तो प्राय सब प्रति वर्ष ये विंटर रे मु जहाँ गोटे लॉन्ग राइड करे गोटे बुलवा को जाए। तो मु भाबिली ता आगुरु ए सब काम आग सारदबार अच्छी। टायर चेंज करने आगुरु मु भाभी पूरा एटा माइंडसेट करी जे स्टॉक टायर साइज ठारू बड़ साइज टायर ही पकेबी। ओके तो यहाँ तो मो माइंड रे आगुरु ही थिला। तो मु बड़ साइज टायर पकईछि भी। तो कौ टायर पकेली ना फाइनाली मु दीटा टायर भाभी ए दीटा भितर कन्फ्यूज थी।
कि MRF रो गोटे जो एबे स्टील ब्रेस रेडियल जोटा लॉन्च होगी किछि मास हबो सेटा भाबुतिली नले अपोलो अल्फा H1 ई दीटा मो माइंड सेट करथिली पकेया पे फाइनली मु पकेली अपोलो अल्फा H1 टायर जोटार कि तो पछ साइज टायर हैला 150/60 ZR17 MBC 66W तो जोटा स्टॉक टायर आसे तार साइज टा रुए 140/60 माने ये स्टॉक टायर ठरू हल्का बड़ रोची मु बेसी बड़ पकेबार फरे ही नथिले तो बिग साइज टायर पकेबार किछि फायदा नहीं खाली टॉप स्पीड गलिबो माइलेज ड्रॉप होबो चेन सेट घरिका भी जल्दी खाइबो ब्रेक शू भी जल्दी खाइबो तो किछि फायदा नहीं बेसी मोटा साइज पकाओ एटा भी बड़ साइज अच्छी फिर भी एथरे भी ड्रॉप होबो बट माइनर सा हबो बेसी एतेटा जणा पड़िबोनी किंतु जदि आठू भी अधिका मोटा पकाउछंती ताल तो 100% माने लॉस खून पीना स्टार्ट हो सेटा आउ किछि नुहे ओके तो सामना टायर टा भी मु गोटे साइज बड़ पकईची तो जोटा कि 100/60 थाए सॉरी 70 तो एथरे मु पकईची 110/70 ZR17 माने ये सामना भी स्टॉक टायर ठारू गोटे साइज बड़ अच्छी ओके तो फाइनली काली नहीं आसिकी थोई देइची मु टोटली चले भी नथिली अब गाड़ी तो टायर पड़ी सारा पर नो डाउट लुक मते बहुत बढ़िया लगुच टायर टा बहुत बढ़िया सुट कर मैच कर अभी टिके मोटा साइज पड़ला मैंने गाड़ीटा पूरा भी लगुच सुपर बाइक टाइप रे लुकटा आसला तो अभी फास्ट चल देखा तो चलेबा केमती हैंडलिंग केमती कौन रोची ब्रेकिंग केमती लगुच आउ सब डिस्कस करवा आम गाड़ी चल ओके तो फास्ट अभी जीवा चलेबा गाड़ी तो यही सीधा स्ट्रेट लाइन रे खाली यही राउंड को मारिबा तारी भितर सब चेक करदबा ब्रेकिंग केमती लगुच हैंडलिंग केमती लगुच आ कॉर्नरिंग टा केमती लगुच ओके तो अभी स्टार्ट करवा बसिबा हेलमेट लगेबा ओके तो अभी चेक करवा टायर चेंज करने पर ठारू मु गोटे जिनस फील करुच्ची हैंडल स्लाइटली हेवी लगुच आउ जोटा कि नुआ बाइक चलेबार फीलिंगटा भी आसूची से आउ गाड़ी पूर्व अपेक्षा बहुत स्टेबल भी लगुच स्टेबिलाइजेशन रे बहुत इम्प्रूवमेंट मत देखा जाउची तो एथेरे जो मु टायरटा पकईची सेटा हला अपोलो अल्फा H1 तो अपोलो अल्फा H1 टा जोटा कि हला डब्ल्यू रेटेड गोटे परफॉर्मेंस टायर बहुत भलो टायर सेटा तो डब्ल्यू रेटेड टा कौन ना जोटा को कि सेफली हैंडल करा जाई परिबो अप टू 270 किलोमीटर पर आवर स्पीड पर्यंत ओके तो टायर रे ब्रेकिंग बहुत बढ़िया तो अभी हम टेस्ट करी राउंड बुले सारा पर राउंड मारिबा ओ कॉर्नरिंग टिके चेक कर दबा कॉर्नरिंग एट तो ठीक से करी होनी किंतु माने मु काली जेते बेले पकेई के आस्थेली तो काली मु टिके चले की देखुतली कॉर्नरिंग बहुत बढ़िया होची तो अभी टिके ब्रेकिंग ता चेक करबा गाड़ी रो ब्रेकिंग भी बहुत इम्प्रूव होईची पूर्व स्टॉक टायर अपेक्षा ए टायर रे तो गाड़ी ब्रेक जोटी मारले पूरा सेठी गाड़ी रोची तो बाकी आर ड्यूरेबिलिटी सेटा तो आगु को जना पड़िबो केमती कोन परफॉर्म करूची ओके तो आपर मु आर 1000 किलोमीटर जिते बेले हो टायर उपर मुझे आउ गोटे रिव्यू आनिबी टायर परफॉर्मेंस केमती कौन रहिला ओके तो वीडियो को एंड करवा देखा नेक्स्ट वीडियो रे टिल देन बाय बाय।